मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांनी स्वच्छता मोहीम सुरू केली असून त्या अनुषंगाने क्रेडाई एमएससी ठाणे यांनी स्वच्छ गृहनिर्माण सोसायट्यांसाठी स्पर्धा घेतली आहे त्यामध्ये ठाणे शहर व ठाणे जिल्ह्यातील प्रत्येकी आठ गृहनिर्माण सोसायट्यांना रोख रकमेची बक्षिसे दिली जाणार असून गृहोत्सव प्रॉपर्टी प्रदर्शनात अठरा फेब्रुवारी रोजी सकाळी अकरा वाजता उत्कृष्ट गृहनिर्माण सोसायट्यांच्या विजेत्यांची नावे जाहीर केली जाणार आहे या स्पर्धेमध्ये जिल्ह्यातील जास्तीत जास्त गृहनिर्माण सोसायट्यांनी सहभागी व्हावे असे आवाहन देखील जितेंद्र मेहता यांनी केले आहे ये है अपना फेबररी में है 16 टू 19 दिसंबर फेबररी uh, और हमारा सबको यही मैसेज है कि आप आइए एक ही जगह पे आपको जितने भी प्रोजेक्ट्स है थाना के ऑलमोस्ट 90 परसेंट प्रोजेक्ट्स डिस्प्ले पे है आप आके देख सकते हैं और आप एक ही जगह पे आपको पूरा आइडिया मिल सकता है कौन से प्रोजेक्ट्स अवेलेबल है कौन से प्रोजेक्ट्स अवेलेबल है और आप डिसीजन लेने में आपको काफी आसानी हो जाएगी कितने बिल्डर्स एक साथ में यहाँ पे आएंगे और बैंक कौन कौन पर फिफ्टी टू फिफ्टी बिल्डर्स है और करीबन पंद्रह बैंक है जो सब है उसमें एच डी एफ सी है एस बी आई है यूनियन बैंक है आई सी आई सी है सब बड़े बड़े बैंक इसमें सहभाग्य है ग्राहकों को क्या कंसेशन मिलेगा इसके अंदर और क्या कुछ किस तरीके से इसके कर आज गे के डेट पे तो अगर आप देखोगे थाना में जिस हिसाब से आपको अफोर्डेबल प्रोजेक्ट मिल रहा है उससे वो कंसेशन ही कंसेशन है ये जो फायदा है आप उस सब ग्राहकों को अभी उठाना चाहिए ये फायदा मिल रहा है उसका बेनिफिट ले लीजिए पार्टी के जो भी हमारे सिटीजन हैं उनको रिक्वेस्ट करेंगे थाना में एक बार जरूर आइए थाना का जो प्रोग्रेस हो रहा है और थाना का जो डेवलपमेंट होने वाला है तीन चार साल में बहुत बढ़िया है तो आप विटनेस कीजिए और थाना में घर लेने का आप एक सोचिए एक ड्रीम बनाइए थाना विल बी द बेस्ट सिटी ऑफ महाराष्ट्र नॉट ओनली महाराष्ट्र पर इंडिया का भी बहुत बड़ी बेस्ट सिटी होने जा रही है कौन कौन से वी आई पी एस आने वाले और क्या कुछ बातचीत हो चुकी तो? है हम, हमने इन्वाइट किया है माननीय मुख्यमंत्री साहब को जो इनोग्रेशन में आएंगे हमारे पुलिस कमिश्नर सर हमारे टीएमसी कमिश्नर सर और हमारे ऑनरेबल कलेक्टर वो तीनों आएंगे हमने गौतम सिंह जी जो रेमंड के एम उनको बुलाया है एच के जो मेन मैनेजर है कपिल सिब्बल जी उनको वो भी आने वाले हैं ऐसे हमारे उदय सामंत जी हमारे अपने इंडस्ट्रीज मिनिस्टर उनको भी इनवाइट किया है दोनों डिप्यूटी सी एम दादा पाटिल अजीत दादा पवार यानी देवेंद्र फडणवीस साहब को भी हमने इनवाइट किया है जो, तो सर, जो, जो, जो हुई थी उसमें जीरो ऑफर की, की गई थी आप यहाँ थाने में क्या कुछ ऑफर कर रहे हैं सर ऐसा है कि पचास टका से ज़्यादा प्रोजेक्ट जो दो में हुए थे उनमें आज भी जीरो परसेंट ड्यूटी है पर ऐसा कोई हम एडवर्टाइज करेंगे ना तो वो बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हो रहा है तो आज मेरे पास भी चार प्रोजेक्ट में से दो प्रोजेक्ट में जीरो परसेंट स्टेम्प ड्यूटी है ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट में जीरो परसेंट स्टेम्प ड्यूटी चालू ही है तो वो आप बिल्डर टू बिल्डर है पर जब भी अपन बड़े पैमाने पर पे एडवर्टाइज करते हैं तो उसका मिसकन्सेपन हो जाता है तो वो अपने इससे दूर रहे पर मैं ये कहना चाहूँगा सबको कि 40 से ज्यादा प्रोजेक्ट में आप प्रोजेक्ट में आएंगे तो उसमें जीरो परसेंट स्टेम ड्यूटी आज भी है जी तो भाई थाने एक एक पानी, एक और पार्किंग, उसमें आपका सुविधा क्या लगता है पानी की समस्या हमने काफी हद तक सोल्व कर दी है जैसे सचिन भाई ने बताया हमने काफी सारे सम मतलब वाटर टैंक बनाए ये सार और काफी सारी पाइपलाइन डाली है और ग्रे वाटर और एस टी पी पंप जो हम बना रहे हैं उसे पचास टका पानी वहाँ से ही जनरेट होगा तो पानी का जो डिमांड है वो कम हो जाएगा हमारा पूरा प्रयत्न चालू है कि पानी की समस्या जो भी आप बता रहे इतने पैमाने पे नहीं है पर जो भी है वो हम छह महीने या नौ महीने के टारगेट टार्गेट करेंगे। सर पार्किंग पार्किंग जो समस्या है भी नहीं दे सकते तो पार्किंग कंपलसरी है तो अभी पार्किंग की समस्या जो पहले थी वो काफी हद तक सोल्व हो गई नए प्रोजेक्ट थाने शहर आज प्रॉपर्टी खरीदी करता ग्राहकान योग्य ती जीवनशैली असलेली ग्रह प्राप्त व्हावीत एकाच ठिकाणी आवश्यक ती माहिती मिळावी तसेच त्यांची कोणत्याही प्रकारची फसवणूक होऊ नये व विविध पर्याय उपलब्ध व्हावेत याकरिता मागील वीस वर्षांपासून ठाण्यात एम एस सी एच चा माध्यमातून भरवण्यात येत असलेल्या गृह प्रदर्शनाचा सिंहाचा वाटा आहे यावर्षी देखील सोळा ते एकोणीस फेब्रुवारी दरम्यान गृहोत्सव प्रॉपर्टी दोन हजार चे आयोजन करण्यात आले आहे तरी ठाण्यातील रेमंड गार्डन येथे होणाऱ्या या गृहोत्सवाचे उद्घाटन मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांच्या हस्ते होणार आहे या उद्घाटनाकरिता रेमान उद्योग समूहाचे व्यवस्थापकीय संचालक गौतम सिंघानिया महापालिका आयुक्त अभिजित बांगर पोलीस आयुक्त आशुतोष डुंबरे जिल्हाधिकारी अशोक शिंगारे आदी मान्यवर उपस्थित राहणार आहेत